Angry Birds Toons presents. जैसा करोगे वैसा पाओगे। ये किंग पिग की बर्थडे ये। भाई जिंदगी में बर्थडे पार्टी एंजॉय करना मजा ही कुछ और है। यार मुझे भी कंपनी में शामिल करो। रुको मैं आगे आ जाता हूँ। हेलो किंग पिग हैप्पी बर्थडे। ये क्या हुआ? ओ भाई किंग पिग अपने बर्थडे का नहीं मैं गिर गया। मम्मी इसने चल मुझे बिल्लू भाई तेरे मारा। को मैं मम्मी के पास ले जाता हूँ। लेकिन मैंने डैडी के पास जाना है। चल तू डैडी के पास चले जा तो अच्छा रहेगा। चल देखा बच्चों जैसा करोगे वैसा पाओगे। मैं आ रहा हूँ डैडी। वो कैसे सितारों के पार हो गया। अरे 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 कहाँ ले जा रहे हो? अरे नहीं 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 मैंने पहिया नहीं बनना। अरे Sorry, मैंने ये पहिया मत बनने की बोलिए। प्रैक्टिस नहीं की यार। ओ टोयोटा की गाड़ी में 100 रुपए का पहिया। मैं गाड़ी टिक टिक टिक। मेरे भी मम्मा पापा से ही कहते थे मैं भी जो भी करता ना उसका मुझे रिचार्ज कार्ड जरूर चलो मिलता मैं है। थोड़ा और सा अब मुझे स्वीट इसका खा लेता हूँ। मिलता हैप्पी बर्थडे किंग पिग। किंग पिग हैप्पी बर्थडे। हैप्पी यार बड़ा बर्थडे कैसे हुई अंकल है। ये मेरी को भी Thank you, thank you. यार मेरी बर्थडे काफी दूर है मैं पहले ही बूढ़ा हो गया। ये मेरे शर्ट से किंग पिग। वाह फ्री की टॉफियां मिल गई। नहीं अब मुझे पाकिस्तान की सबसे सेकंड लार्जेस्ट माउंटेन केटू पे जाना है यार। प्रागे थक जाएगी मेरी। 110 120 130 140 150 160। आए टांगे थक गई मम्मी। पर हम 30 कदम ही ऊपर गए ना समझ। आए मैंने घर जाना है। अरे भाई मैंने सुना कि वन पीस का वो गियर 500 एपिसोड रिलीज हुआ है। क्या तुम्हें देखा हुआ है? और नहीं भाई मैंने अपना YouTube अकाउंट नहीं बनाया। तो अभी बताओ YouTube मुसीबत पर है भाई को को? पता नहीं है वो एपिसोड बड़ा कीमती है तो चिपटा बताओ यार। अरे भाईजान मैं तभी बनाऊंगा जब मैं अपना YouTube चैनल खोलूंगा। तुझे बात नहीं समझ में आती। मैं तो ये बात चुप कर। तुम एपिसोड जा छुट्टी लाखों पाए। ये तो चट कट गया। मैं गियर 5 वाला एपिसोड तब देखूंगा जब दिल करेगा। अरे तुमने मेरे वन पीस गियर 500 एपिसोड का मजाक उड़ाया और अब मैं तुम्हें रूपी कितना पाऊंगा। ये क्या हो गया मेरे गाड़ी में? मक्खी तो लेजेंड निकली यार। मेरे सुजुकी वहाँ टायर खराब हो गया। कोई इसको ठीक करे। ओह नहीं ओ सब ठीक दो मम्मी ओ तो ने केक पे Oh, करो अब नहीं। तो भी सजा मिलेगी। इसकी बैंड बजा दो भाई लोगों। एटलीस्ट मैं अपने घर तो जाऊंगा। मैं आ रहा हूँ मम्मी पापा।